हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हमारी मशीन दूसरे दिन कटाई कर रही है। और साथ यही खेत है दोस्तों, और खेत के ओनर यही भाई हैं। इन्हीं का खेत है। कैसी कटाई हो रही है। अच्छी कटाई चल रही है भाई साहब। वीडियो के लास्ट तक बने रहें दोस्तों।